कितनी कमाल की बात ये सर आप कोई इंसान अपने किसी एक गोल में इतना डूबा हुआ है कि उसे किसी और चीज की परवाह ही नहीं है। और मेरा भी यही मानना है कि सफलता का सबसे बड़ा सूत्र है एक टाइम पर एक ही जगह फोकस करना। दोस्तों, तीरंदाज जब तीर चलाता है तो वो एक बार में एक ही गोल पर निशाना लगाता है। गोली चलाने वाला भी एक समय पर एक ही को निशाना लगाता है। मेरी बात याद रखें कि इंसानी दिमाग एक्चुअली में मल्टीटास्किंग के लिए बना ही नहीं है। बेहद कामयाब राइटर हुए स्टीवन आर कोवे, जिन्होंने 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल जैसी मास्टर किताब लिखी। उन्होंने एक बार कहा था कि एक गोल होने पर कामयाब होने की पॉसिबिलिटीज बहुत बढ़ जाती हैं।